यह स्मरण रखना चाहिए कि शरीर में शक्ति और स्वास्थ्य अधिक भोजन से नहीं आते, अपितु जो भोजन अच्छी तरह बचकर रस और शुद्ध रक्त के रूप में परिवर्तित हो जाता है, वही शरीर को पोषण देता है और पुष्ट बनाता है। दुनिया में करोड़ों व्यक्ति ऐसे हैं कि जो अपनी वास्तविक आवश्यकता से दुगना तिगुना भोजन कर लेते हैं, जिसका अधिकांश भाग उनके शरीर से बिना पचे या आधा पचे हुए ही निकल जाता है। इसलिए यह सदैव ध्यान में रखें कि खाने को आधा, पानी को दूना, कसरत को तिगुनी और हंसने को चौगुना करो। और भी ऐसे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें।